हेलो। हेलो जानो, हेलो। जब से आपकी फ़ोटो देखी है, आंखें खुली हो या बंद, बस आप ही नज़र आते हैं। मैं हाँ जी, आप। प्यार हो गया है आपसे। हमको भी। अब और इंतज़ार मत कराओ, आ जाओ ना। अभी आ जाऊंगा इस तरह के अभी। मैसेज आते हैं भाई साहब। ये जो लड़की है, मैं दिल्ली पुलिस से बोल रहा हूँ। हाँ, ये अपने ही मैसेज पढ़ रही थी। ये कोई लड़का भेज रहा है। ये आपने भेजे हैं क्या? नमस्कार सर। नमस्कार। हाँ। ये बहन बहन है, कौन भेज रहा है इसको मैसेज? गुस्सा आता है, ये बहुत हाँ। गलत। लड़की का इज्जत करो, सैल्यूट करो लड़की को।